ਐਮ ਚੱਲਦਾ ਨੀ ਪਿੱਛੇ ਮੁੜ ਜੇ ਸਾਡੇ ਜਿਹਾ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਜੋੜ ਲੱਗੇ ਜੱਟ ਨੂੰ ਛੋੜ ਲੱਗੇ ਜੱਟ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਚ ਪਿਆਰ ਦੀ ਥੋੜ ਲੱਗੇ ਜੱਟ ਨੂੰ ਉਦੋਂ ਤੇਰੀ ਉਦੋਂ ਤੇਰੀ नहीं तो चपला काट दे बन्ना दो। धन गुरुदेव, जय भीम, जय भारत। आज गांव टोबा की ओर से जिस गांव में बाढ़ के कारण नुकसान हो गया है, उस गांव में लंगर की सेवा करते हुए जय गुरुदेव, धन गुरुदेव। हमको जब पता चला इस गांव में खाने की समस्या है तो हम सुबह ही अपने यहाँ से चले गए खाना बना के। ये हमारा ने खाना हुआ है, यहाँ पे कड़ी है, चौल है और रोटी है, पानी की टंकी। 4 रुपये दवाई भी ले रहे हैं। ये देखो दवाई है। पानी बहुत ही ज़्यादा है। प्यार के साथ एक साइड सिमल बैठेंगी आगा कर ले और पाना खा लेता हूँ बाल्टी पकड़ना है पड़े अपना गुंडा खा पड़े को भाई सब कितना पानी आया आप लोग गाँव पे आए यहाँ से। हमारे सेवादारा सेवा करना है। देखो सेवा कर रहे हैं, बहुत अच्छी सेवा कर रहे हैं सारे। देखो बढ़िया तो इस टाइम आया था पानी हो रहा और होगा पानी में लग रहा है फुल टैंकर इस साइड। और छोड़ दोगे पानी तो जी मेरे ख्याल से भी कह रहे पुरनो आया है तो पानी के टाइम पे टोबे चाहिए हमको। ये गाँव गो के सारे ग्राम के धंधे फिर रहे। देखो जी आधे बंदे हमारे में जा रही है, आधे नहीं है जी। और पीछे ट्रैली भी आ रही है जी। तो देखो जी महासिया पीछे ट्रैली खड़ी है।
भी टिक्कर के मौसम में रोटी पकाना आपने पता है जी, घर बहुत मुश्किल है। फिर जब हम अपने गाँव में थे रोटी पका कर लेके आए जी इनके वास्ते। इस अच्छी सेवा और क्या हो सका जी इस टाइम में। पानी बहुत चढ़ा पड़ा जी लोग का घर में। टिक्कर के मौसम में यही है जी, आप एक दूसरे से मिलकर साथ देने में फ़ायदा ही हमारा। हमारे बंदर पूरा नाला का पता नहीं चले। हमारे एक बंदा तो गिर गया था जो चौड़ खिंडे पड़े देखो, चौड़ खिंडे पड़े हमारे बंदा गिर गया था चौड़ की काटी लेगा। I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough. I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. घर चला रहेगा मैंने भंडारा, घर से उड़ना के ले घर के खाना यहाँ भी क्लोज रहेगा। संदीप कुछ कहना चाहते हैं हमारे भाई साहब से? हम नहीं कुछ कहेंगे, हम सेवा लगा रहे हैं भाई। I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the bank. Legacies. गाँव टोबा से आ रहे हैं भाई यहाँ खाना बर्तान। यहाँ पानी की बहुत ज़्यादा समस्या है, ना पीने का पानी यहाँ पर। पानी देखो भाई कितना यहाँ पर दिखा भाई, पानी भी बहुत ही ज़्यादा है देखो भाई साहब। गाँव टोबा की तरफ से आए यहाँ पे पानी की समस्या थी भाई साहब, आगे रोटी पानी की। हम यहाँ लंगर पर तो आना आए हैं, बहुत ही पानी आ रहा है। पानी हो गया कुछ दिन पता चल रहा है पानी में पैर के नीचे जाए सांप फिर क्या मिल जाएगा, पानी बहुत ही है देखो। तो वही सब मोटरसाइकिल मिल जाए पर पानी में कितना पानी है हमारे खड़े हैं भंडारा परोस और अभी लंगर नाम रखते हैं। हाँ जी ले लियो जी, लंगर ले लियो। पानी बहुत ही ज़्यादा आया है जी। सतवीर ठहले वही सड़क में खड्डे खड्डे पे कुछ पता नहीं चल रहा है जो हम तो इस गाँव में काफ़ी दिन बाद आए हैं। गाँव टोबा से घर में पानी पड़ने तो कितना कितना बचा रही 2 दिन से उधर तक पानी जा रही जाते। चौल कड़ी आधे को मतलब फिर ले जा, आधा को रह गया जी देने थे। अरे भी जब सामान बहुत है हमारे पास पीछे से छोटे डैम में पानी 4 फुट 7 फुट छोटे पानी अरे बिदवाई हो रहे देखो जी पानी आ रहा है जी। देखो सड़क कुछ दिखो नहीं रह गया जी, देखो सड़क पानी
रोटी लेगा यार, छोड़ दो यार। बहुत ही भूख मरी है जी। यहाँ पे रोटी बनाने का कुछ सामान की दिक्कत है, ट्रेन खड़े हैं, यहाँ पे पब्लिक बहुत है। भाई यार मैं पता क्या इस टाइम फंस रहा था। बहुत ही पानी आ रहा है जी। ये लोग के घर में पानी बढ़ रहा है, जिन्हें कैसे झाड़ू रख काट रहे झाड़ू पे पानी के लोग पानी काट रहे हैं। लोग के घर में बहुत ज़्यादा पानी आ रहा है जी। आप इस वीडियो में ज़्यादा पहुँचाओ जी, लोग इनकी हेल्प करा जी। वीडियो में देख आप भी आओ जी देने, ऐसी हेल्प किया करते हैं जी। मुसीबत में हम ही एक दूसरे के साथ ही देंगे और तो कौन देगा। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो अपने रिश्तेदारों में और अपने दोस्तों में, ताकि वे भी ये वीडियो देख के उनके अंदर भी इंसानियत आए और वो भी इंसानियत के नाम पे सेवा करें। हम सबका क्या जाता है, आज हम इनके साथ सेवा कर रहे हैं, तो काम आ रहे हैं, कल हमारे काम भी आएंगे। इस चक्कर में सेवा करनी चाहिए ये साल।